अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है और बलगम में खून दिखाई दे रहा है तो ये टीबी की वजह से हो सकता है, निमोनिया की वजह से हो सकता है, या फिर ब्रोंकाइटिस की वजह से हो सकता है, या फिर लंग्स में एब्सेस या फिर कैंसर होने की वजह से दिखाई देता है, या फिर एल्वेओलर हेमोरेज की वजह से, पल्मोनरी एम्बोलिज्म की वजह से, या फिर सिस्टिक फाइब्रोसिस की वजह से, या फिर फंगल इन्फेक्शन की वजह से भी स्पुटम में खून दिखाई देता है। इसके अलावा दिल की बीमारियों में जैसे कि माइट्रल वॉल्व स्टेनोसिस में, या फिर एवी मालफॉर्मेशन में, या फिर ऑटोइम्यून डिसीजेस में जैसे कि गुडपैस्चर सिंड्रोम में, या फिर थोड़े मेडिसिन लेने की वजह से जैसे कि एंटीकोगुलेंट्स लेने की वजह से, इन सभी कंडीशंस में बलगम में खून दिखाई देता है।